वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है बिल्कुल खैरियत से होंगे। तो व्यूवर्स, मैं तला और आप देख रहे हैं टीएस इंफॉर्मेटिव चैनल। पर जैसे कि आपको पता है कि पिछले हफ्ते माल जो कि बहुत कम आया था गर्मी की वजह से, जैसे कि आपको पता है, और शिपमेंट भी है ना नहीं जा रही। और पता है कि आपको बर्ड्स एक्सपायर हो रहे होंगे गर्मी की वजह से, आपके भी हो रहे होंगे। तो इस वजह से जो कि रेट वगैरह भी कम है। और जैसे कि आपको पता है कि आज जो कि हफ्ता है और कल जो कि इतवार है, और हम जो कि इतवार के जाल रेट अपडेट करते हैं। और आज जो कि तारीख है 30 जून 2024 के आपको रेट अपडेट करते हैं। तो आइए चलते हैं और आप लोगों को चलते हैं जाल रेट की तरफ। तो बजरी की तरफ चलते हैं। तो बजरी पट्टा 300 से 350 रुपये, बजरी बड़ा 400 से 450 रुपये, डफ 300 रुपये, फिंच 300 रुपये। क्रीम कॉकटेल पट्टे के रेट 2800 रुपये, क्रीम कॉकटेल बड़े 3500 रुपये, गिरे कॉकटेल पट्टे 1600 रुपये, गिरे कॉकटेल पट्टे बड़े 2200 से 2300 रुपये, पल कॉकटेल पट्टे 2200 से 2300 रुपये, पल कॉकटेल बड़े 2600 से 2700 रुपये, फिशर पट्टे 1000 रुपये, फिशर बड़े 1200 रुपये, लोटिनो पट्टे 1200 रुपये, लोटिनो बड़े 1800 रुपये। और इसके साथ साथ भाई लेडी गोल्डन बड़े 7000 रुपये, लेडी गोल्डन पट्टे 3000 रुपये। शार्प टेल का ऑर्डर है भाई बड़ों का 3000 रुपये, ओगोरोमो बड़े 1200 से 1300 रुपये, ओगोरोमो पट्टे 800 से 1000 रुपये। चल आप लोग जल्दी जाइएगा क्योंकि ऑर्डर पूरा हो जाता है तो रेट कम कर देते हैं। काइंडली आप लोग जल्दी जाइएगा। उम्मीद है वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब लाजमी करिएगा। बेल आइकन ज़रूर दबा दिएगा ताकि आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन आपको मिल सके। फ़ी अमानिल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़।